वालेकुम सलाम। कल देख रहा हूँ आपके हाथ पे बिठाया हुआ है आपने एंटे में। जी ये मैंने बच्चे घर पे एंटेम करे हुए हैं, 3 बच्चे हैं मेरे पास। एक ये मार्केट में लाया हुआ हूँ, 2 घर के ऊपर है। मेल है फीमेल है कुछ आइडिया? ये मेल है, तकरीबन तैयार हो गया है, 13 महीने का हो गया है ये। उसके पर वगैरह कटे हुए हैं? नहीं पर पूरे हैं, लेकिन ये उड़ता नहीं है, जब तक इसको उड़ाऊंगा नहीं उड़ेगा नहीं। तो ये 2 पीस है। जी ये फीमेल है, लेकिन ये हैंड टाइम नहीं है, हाथ पे बैठती है लेकिन उड़ जाती है अपनी मर्जी से। क्या मांग रहे हैं प्राइस इनके? इसके 4,500 रुपये बोल रहा हूँ, उसके 3,000 रुपये बोल रहा हूँ। 3000 रुपये इसके 4000। जी मतलब ये रेडी टू ब्रीड है? जी रेडी टू ब्रीड है दोनों जवान हो गए। कॉन्टैक्ट नंबर और लोकेशन बता दो। 0300 209 1507 दिल्ली कॉलोनी। बस के लिए डिस्काउंट होगा कुछ? जी बिल्कुल डिस्काउंट कर दें। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह।